बहुत शौक है डोरिटोस का, और टोस्टिटोस एंड एक और चीज़ है, टी से है वो भी, मुझे याद नहीं आ रहा क्या है, टाकीज। हाँ, टाकीज बहुत पसंद है कुछ बच्चों को, मेरे रिलेटिव्स के जो बच्चे हैं उनको, तो वो, और बाकी कुछ हमने लिया है क्योंकि हमें चैलेंज वीडियो करनी है, तो उसके लिए आप लोग स्टे ट्यून्ड, तो आपको वो देखने मिलेंगी बहुत सारी चैलेंज वीडियोस एंड बहुत सारी फन वीडियोस। एंड फिलहाल बज रहे हैं 11 और अभी हम जा रहे हैं घर, तो चलते हैं आपको फिर दूसरे व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय।